अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप खैर खैरियत से होंगे। आप हमारा चैनल हकीम अब्दुर्रहमान 2112 देख रहे हैं। आज का हमारा जो मौजू है वो नज़ला ज़ुकाम और खांसी के हवाले से है। सर्दियों में अक्सर जो है लोग बीमार हो जाते हैं, उनको नज़ला ज़ुकाम का मसला हो जाता है। अक्सर लोगों की जो है सीना जो है उसमें रेशा जम जाता है, सर के अंदर रेशा जम जाता है। तो उनके लिए आज का हमारा नुस्खा है बहुत ही ज़बरदस्त। इंशाल्लाह आप ये इस्तेमाल करें और 1 से 2 दिन के अंदर आपका रेशा जितना भी होगा वो ख़त्म हो जाएगा। और इसके साथ साथ जो है अगर आपके सांस का मसला है, सर के अंदर रेशा जमा हुआ है, तो वो भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इसके लिए आपने सिर्फ ये 4 चीज़ें लेनी है और ये आपको बआसानी किसी भी पंसार स्टोर से या करियाना स्टोर से मिल जाएंगी। ये देखें, इसमें आपने सूंड लेनी है, तकरीबन 1 पीस इतना सा आपने ले लेना है। और इसके साथ आपने दारचीनी ले लेनी है, 1 टुकड़ा इसका ले लें। और मोटी इलायची ये भी आपने 1 अदद लेनी है। और लौंग, देसी लौंग आपने लेने हैं 4 अदद। इसके अंदर आपने 2 कप पानी डालना है और इसका कहवा आपने तैयार करना है। इसको अच्छी तरह आपने कहवा उबालना है। जब 2 कप पानी 1 कप रह जाएगा तो आपने इसको उतार के पुन के अच्छी तरह, तो इसके अंदर आपने 1 चम्मच जो है वो शहद डाल देना है। और ये सुबह शाम आप 2 टाइम इस्तेमाल करें। यकीन करें, पहले दफ़ा इस्तेमाल करने से ही आपका जो है रेशा, अगर आपका सांस का मसला है वो भी, और सर के अंदर आपको अगर दर्द होती है रेशा जम जाने की वजह से, तो ये मसला आपका बिल्कुल इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा मसला हो, सर्दियों में अक्सर ये मसला रहता है, तो आपने सुबह नाश्ते में जो है काले चने तकरीबन 50 से 60 ग्राम जो भुने हुए चने होते हैं वो ले लें। उसको जो है सुबह खाएं और साथ ये वाला कहवा पी लें। और इसका इतना अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा कि आप पूरा दिन, लोगों को ठंड लग रही होगी और आप कहेंगे यार सर्दी है ही नहीं है। इसका इतना अच्छा रिजल्ट है। ये आप सुबह शाम 2 टाइम पिए। जब आपका रेशा वगैरह कम हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो फिर आप इसको दिन में 1 दफ़ा पी लें। उसके बाद आप ऐसा ऐसा इसको कम करते जाएं। जैसे आप जिस टाइम सर्दी ज़्यादा हो तो आप सुबह शाम 2 टाइम जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो को सदका जारिया समझकर शेयर कर दें। अगर आप कोई भी मशवरा करना चाहते हैं या कोई भी मेडिसिन मंगवाना चाहते हैं। इसके अलावा अगर आपको खालिस शहद चाहिए, ये चेक करें, हमारे पास छोटी मक्खी का जंगली शहद जो है वो आया हुआ है। हमने अपने दवाइयों के लिए ये मंगवाया है और बिल्कुल मनी बैग गारंटी है इसकी। छोटी मक्खी का भी मिल जाएगा, बड़ी मक्खी का भी मिल जाएगा। जिस भाई को चाहिए वो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर ले और पूरे पाकिस्तान में होम डिलीवरी आपको मिल जाएगी। हमारे पास ये देखें, इधर भी सारा शहद लगा हुआ है, पीछे भी, और इसके अलावा भी काफ़ी स्टॉक पड़ा हुआ है। और मनी बैग गारंटी है पूरे पाकिस्तान में। आप जैसे मर्जी चेक करें, इंशाल्लाह कोई बंदा इसको 2 नंबर साबित नहीं कर सकता। वीडियो को सदका जारी समझकर शेयर कर दें और हमारे व्हाट्सएप पर आप रब्ता कर लें अगर आपको खालिस शहद चाहिए।